बिहार चुनाव को लेकर इलेक्शन कमिश्नर का बयान, 22 नवंबर से पहले संपन्न हो जाएंगे चुनाव। हर बूथ की होगी वेबकास्टिंग, एक बूथ पर नहीं होंगे 1200 से ज्यादा वोटर। कफ सिरप से बच्चों की मौत के बाद एक्शन में सरकार। केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव ने राज्यों के अधिकारियों के साथ बैठक की। महाराष्ट्र में कोल्ड ड्रिप सिरप पर पाबंदी। उत्तर भारत के कई राज्यों में कुदरत का कहर। पश्चिम बंगाल के दार्जिलिंग में लैंडस्लाइड, 20 लोगों की मौत। बिहार में बरसात के चलते 10 लोगों की गई जान। एबीपी न्यूज आपको रखे आगे।